हेलो एवरीवन। आज है वेडनेसडे और वेडनेसडे का जो हमारा इंपॉर्टेंट टाइम और रिवर्सल टाइम एक ही टाइम पे था वो था 9:35। देखिए ये 9:35 की कैंडल। तो रिवर्सल और इम्पोर्टेंट टाइम एक ही टाइम पे था। देखिए मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन हुआ, उसके बाद देखिए मार्केट ऊपर जा रहा था। ये कैंडल देखिए कितनी अच्छी एक ग्रीन कैंडल बनाया, ऊपर जा रहा था मार्केट ओपन होते ही। और जो रिवर्सल टाइम था 9:35, इंपॉर्टेंट टाइम और रिवर्सल टाइम सेम था। देखिए 9:35 को कितनी अच्छी एक ग्रीन कैंडल बनी। देखिए मार्केट पूरा रिवर्स हो गया, यहाँ से देखिए ओपन होते ही ऊपर जा रहा था मार्केट। और जो मैंने टाइम शेयर किया था 9:35, वहाँ से देखिए मार्केट में एक अच्छा बेरिश मूवमेंट आ गया। और इंपॉर्टेंट टाइम की बात करूँ तो कैंडल देखिए बहुत बड़ी बन गई है। तो इससे पहले भी बताया मैंने, अगर बहुत ज़्यादा बड़ी कैंडल बन जाती है तो अवॉइड करना है, इंपॉर्टेंट टाइम पे ट्रेड नहीं लेना है, बिकॉज स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाता है। और हमारे इंडियन मार्केट में इतना अच्छा मूवमेंट भी नहीं आता है कि 1:2 टारगेट कोई बड़ी कैंडल पे मिल पाए। और एक एनालिसिस मैंने शेयर किया था कि हम मार्केट ओपनिंग से ही बेरिश मूवमेंट देखेंगे मार्केट में। तो ये देखिए गाइस, मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, हल्का सा ही ऊपर गया एकदम। उसके बाद देखिए आज पूरा बेरिश मार्केट था। देखिए मैंने बताया था ओपन होते ही मार्केट बेरिश मूवमेंट में रहेगा। सो आइए बैंक निफ्टी में देखते हैं आज का एनालिसिस। ये रहा गाइस बैंक निफ्टी का चार्ट। इसमें भी देखिए हमारा जो इंपॉर्टेंट टाइम और रिवर्सल टाइम एक ही टाइम पे था। इसमें भी सेम हुआ, मार्केट फ्लैट ओपन हुआ, उसका देखिए अच्छा एक ऊपर जा रहा था मार्केट। और जो टाइम शेयर किया था 9:35, देखिए ये 9:35 की कैंडल है, वहीं से देखिए रिवर्स हो गया मार्केट। बुलिश था तो बेरिश हो गया। और इसमें भी देखिए बैंक निफ्टी में भी एक अच्छा बेरिश मूवमेंट आया। और बैंक निफ्टी में भी सेम हुआ, जो हमारा इंपॉर्टेंट टाइम था 9:35, उसमें भी एक अच्छी बड़ी कैंडल बन गई। तो इसमें भी ट्रेड पॉसिबल नहीं था, अगर लेते तो अच्छा टारगेट मिलता, बट स्टॉप लॉस आता है तो बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए अवॉइड करना चाहिए बड़ी कैंडल पे ट्रेड लेना। सो गाइस, ये एनालिसिस आप लोग को अच्छे लग रहे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।